हमारे घर के बड़ों ने अक्सर सिखाया है कि बची हुई रोटियों को कभी वेस्ट नहीं करना चाहिए, उनको अच्छे से कुछ भी बनाकर खा लेने चाहिए। तो हमने बची हुई रोटियों से बनाए पकौड़े, और पकौड़े भी इतने अच्छे बने थे कि सभी को बहुत पसंद आए। अगर आपके यहाँ भी रोटी बच जाती हैं तो आप इस तरह से बेसन मिलाकर और उसमें मसाले डालकर इसमें आप पकौड़े सेक सकते हैं। तो देखिए कितने बढ़िया ये पकौड़े सिक कर तैयार हो चुके। अब हम इनको कर लेते हैं सर्व।